पहले भी इस डिस्प्ले को बनाने में डर लगता था और अब भी लगता है, और ऐसा मुझे इन्हीं अच्छे अच्छे बंदों को लगता है। लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं करता हूँ ये काम अपने रिस्क पे। और ये है S23 अल्ट्रा, जिसका कि ग्लास ब्रेक था। तो अगर आपके भी फोन का ग्लास टूट गया तो मेरे से बनवा सकते हो। मैं अपने रिस्क पे आपका काम करके देता हूँ, और बिल्कुल अच्छे प्राइस पे और बिल्कुल एक नंबर फिनिशिंग के साथ। भाई ये वाली डिस्प्ले आती है काफी महंगी, तो इसको बहुत ही संभाल के बनाना पड़ता है। तो बहुत ही आराम से मैं डिस्प्ले की कटिंग कर लिया हूँ और क्लीनिंग कर लिया हूँ। और फ्रेम आउट करते टाइम हमें खासकर ध्यान देना है कि डिस्प्ले कहीं से उठनी नहीं चाहिए, या मतलब झटका नहीं लगना चाहिए डिस्प्ले में, तो आपकी डिस्प्ले बिल्कुल ओके बनेगी। मेरी डिस्प्ले आ चुकी है फ्रेम से बाहर। चलिए फटाफट करते हैं इसको चेक और इसकी पंचिंग। डिस्प्ले बिल्कुल ओके है, टच भी प्रॉपर काम कर रही है मेरी। तो चलिए फटाफट इसकी पंचिंग कर लेते हैं। भाई अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे